ये दुनिया भी बड़ी अजीब है। लड़कियों को उनकी खूबसूरत शक्ल पर प्यार मिल जाता है, कुत्तों को उनकी वफादारी पर और बच्चों को उनकी मासूमियत पर। लेकिन एक मर्द को प्यार सिर्फ तब मिलता है जब वो अपनी कमाई से ये साबित कर दे कि वो काबिल है। उसकी थकान कोई नहीं पूछता, उसकी मजबूरियां कोई नहीं समझता। वो अंदर से कितना भी टूटा क्यों ना हो, फिर भी दुनिया के सामने उसे मजबूत बनकर जीना पड़ता है। मर्द की मुस्कान के पीछे छुपा दर्द अक्सर उसकी जेब के नोटों से तौला जाता है। याद रखना, प्यार सबको आसानी से मिल जाता है, पर एक मर्द को वो प्यार भी कमाना पड़ता है।